अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे कफ़ को यानी खांसी को। और मुझे इसकी बेतहाशा लोगों को व्हाट्सएप पर रिक्वेस्ट आ रही थी कि डॉक्टर साहब कफ़ के बारे में हमें बताएं। तो खांसी जो है ना, ये बज़ाते ख़ुद कोई बीमारी नहीं है। ये अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म का निज़ाम बनाया हुआ है, तो उसमें कुछ अलामतें पैदा कर देता है जिससे हमें पता लगता है कि हमारे जिस्म में कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ पैदा होनी शुरू हो गई है, कोई इन्फेक्शन पल रही है। अगर आपको एक लंबे अरसे से खांसी हो तो समझ लें कि आपको फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। ये क्रॉनिक मर्ज़ आपका बन चुका है। इसमें दो तरह के होते हैं, क्रॉनिक मर्ज़ भी होते हैं और एक्यूट भी होते हैं। एक्यूट जो अभी हुए हुए हों, और क्रॉनिक वो होते हैं जो पुराने लंबे अरसे से चल रहे हों, जिसमें टीबी भी हो सकती है, आपको दिल का अर्जा भी हो सकता है, आपको फेफड़ों का मसला भी हो सकता है। यानी यही इन्फेक्शन खांसी हमें ये इंडिकेट करती है, ये हमें इशारा करती है कि इन्फेक्शन कहीं ना कहीं है, उसका तदारक कर लिया जाए। अमूमन ज़्यादातर ये फेफड़ों की वजह से, फेफड़ों में इन्फेक्शन होती है, गले में भी इन्फेक्शन होती है, गले में ख़राश होती है, ये टॉन्सिल्स की वजह से भी हो सकती है। यानी खांसी की एक वजह नहीं होती, कुछ 100 से ज़्यादा वजूहात की वजह से खांसी होती है। यानी इतना ये मर्ज़ ऐसा है कि आपको वो देखना पड़ेगा कि ये मर्ज़ आपको किस वजह से, खांसी किस वजह से हो रही है। और अच्छा मालिज वही तशख़ीस करता है पहले, और रूट काज़ जानता है, और उसके मुताबिक फिर उसको दवाई देता है, तो फ़ौरन दवाई जो है वो असर करना शुरू कर देती है। इसलिए आप अपने मुस्तनिद मालिज से रब्ता करें, उसको अपने सिम्टम्स बताएं कि मेरी सिम्टम्स ये हैं। मतलब आप ना भी बताएंगे तो मालिज ख़ुद आपसे पूछेगा कि आपकी सिम्टम्स क्या हैं। कि खाली खांसी की दवाई नहीं होती हमारे उसमें ये होता है कि किस वजह से आपको ये हो रही है होम्योपैथिक में, तो उस वजह की दवाई दी जाती है, तो उससे फ़र्क फ़ौरन पड़ जाता है। अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो मेरे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इल्म फैलाना एक सदका जारिया है। तिब के बारे में मालूमात लोगों तक आगाही होनी चाहिए, लेकिन सेल्फ मेडिकेशन किसी को भी नहीं करनी चाहिए। डॉक्टर से मशवरा, अपने मालिज से मशवरा ज़रूर करना चाहिए। इसमें हम आपको ये कह सकते हैं कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकती है, आपको गले में ख़राश की वजह से भी हो सकती है, खुश्क खांसी भी हो सकती है, और इस तरह भी होता है कि बाज़ दफ़ा खांसते खांसते फंदा लग जाता है, जिसको लोग उर्दू में उच्छू बोलते हैं, और मुख्तलिफ़ ज़ुबान में ये कहते हैं कि जैसे हमें वो लग गई। और बाज़ दफ़ा आवाज़ चेंज हो जाती है, बाज़ दफ़ा खांसते खांसते इतना होता है कि इंसान को सीने पे हाथ रखना पड़ता है, दर्द शुरू हो जाता है। हमारी इसमें कुछ मेडिसिन्स, मैं यहाँ पे ज़ाहिर है कि इतनी लंबी वीडियो तो नहीं बना सकता हूँ, कुछ मेडिसिन डिस्कस कर लेता हूँ आपसे। स्पॉन्जिया 30 है। अगर आपके गले में ख़राश हो, खुश्क खांसी हो और लगातार आए, ये भी, और बेलाडोना 30 भी, खांसी भी लगातार आए, और खांसते खांसते आपका चेहरा जो है वो सुर्ख हो जाए, आप इसकी एक डोज़ लेंगे, सिर्फ एक डोज़, 5 कतरे। अच्छा, बच्चों के लिहाज से इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मालिज से मशवरा ज़रूरी है कि बच्चों की खुराक और होती है और बड़ों की और होती है। ये मैं एडल्ट्स की बता रहा हूँ। उसमें 5 कतरे आप जब लेंगे तो इंशाअल्लाह पहली ही खुराक से आपको फ़र्क पड़ जाएगा। तो आपकी खांसी जो एक दौरा आपको पड़ा हुआ होगा वो रुक जाएगा, और आहिस्ता आहिस्ता इसकी 2-3 खुराकें लेने से खांसी, क्योंकि ये अमूमन गले में इरिटेशन होती है, उसकी वजह से इस तरह की खांसी आती है। उसके बाद है हमारे पास कोकस के टाई एक 30। इसमें ये होता है कि बलगम जो होता है ना, अमूमन रेशेदार खांसी होती है, बलगम इसका चिपचिपा होता है, या आपको यूँ लगेगा कि आपको खांसना पड़ेगा कि गले में बलगम फंसा हुआ है, मैंने वो निकालना है, और वो मुश्किल से निकलता है। काली बाइक्रोमेकम भी यही सब चीज़ है कि उसका जो बलगम होता है वो तारदार होता है, खिंचता चला आता है। तो मतलब मैं यही बता रहा हूँ कि इसमें कई दवाइयाँ होती हैं। और उसके अलावा अगर आपका सीना भरा हुआ हो रेशे से, डॉक्टर अपना स्टेथोस्कोप लगा के चेक करे आपके पीठ पे, तो वो ये कहे कि सांस लेने को, और उसमें उसको खड़खड़ाहट महसूस हो, और बहुत ज़्यादा इवन दो कि सीटी की आवाज़ आए आपको, यानी जब आप सांस ले रहे हैं इस तरह करके सीटी, अंदर से ना सीटी की आवाज़ है सांस लेने की वजह से, क्योंकि सांस की नाली जो है वो तंग हो जाती है, उसमें बलगम रेशा वगैरह जमा हो जाता है। एंटीमोनियम टार्ट 200 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम। आप नमूनिया से भी बच सकते हैं, और आप इसको रेशेदार खांसी को भी ख़त्म कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एपिकॉक मदर टिंचर भी इस्तेमाल होती है, लेकिन ये डॉक्टर से, मालिज से पूछे बगैर इस्तेमाल नहीं करनी है आपने। ब्रायोनिया 30 भी होती है, काली म्योर भी होती है, हेपरसल, कितनी ही दवाइयाँ हैं, मैं किन किन का जिक्र करूँ, बेतहाशा दवाइयाँ। लेकिन
मैं अपनी हर व्लॉग में ये कहता हूँ कि पेशेंट टू पेशेंट मेडिसिन जो है ना वो हमारी वेरी करती हैं, क्योंकि उनकी सिम्टम्स पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती हैं, और दवाइयाँ भी हमारी उन सिम्टम्स के लिहाज से होती हैं। हमारी तमाम अद्वियात सिम्टोमेटिक हैं। अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, मुझसे कंसल्टेंसी चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। या अगर आप ख़ाली ये चाहते हैं कि आपको किसी भी बीमारी के बारे में आगाही चाहिए और मैं वीडियो बनाऊं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं कि इस बीमारी के बारे में हमें बताइएगा कि कौन कौन सी अद्वियात इस्तेमाल होती हैं। इंशाअल्लाह ताला जैसे ही मौका मिलेगा, क्योंकि लोगों की फरमाइश आती रहती है, जैसे ही मौका मिलेगा मैं इंशाअल्लाह वो वीडियो भी बनाऊँगा, और आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप फ़ौरन उस वीडियो को देख भी सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।